शुशु संगोपन संस्ता संचलित सविता रमेश फिरोध्या प्रशाला कक्षा पाच्वी विशय हिंदी कविता नीम बच्चों, आज हम नीम कविता सिखने वाले हैं नीम का पेड हमारे देश का एक जाना माना पेड हैं इसके हर तरह से उपयोगी हैं आयूरमेद में तो इस पेड का बहुत ही महत्व बताया गया है तो आज हम इस नीम कविता में नीम के पेड की उपयोगीता देखने वाले हैं ना मैं डॉक्टर, ना मैं उच्छा, ना मैं वैधकीम मैं तो केवले कपेड हूँ, ना मैं मेरा नीम नाम है मेरा नीम नीम क्या कह रहे हैं, देखो बचो नीम कहता है कि मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ और ना कोई मैं ओजा हूँ, ना कोई हकीम हूँ मैं तो केवल एक पेड हूँ, और उसका नाम है नीम मेरी सुखी पत्ती डालो, उनी कपडे अनाज बचालो सुखी पत्ती के दुए से मक्खी मच्छर दूर भगालो बच्चों, नीम कहता है कि उसकी सुखी पत्तिया डाल कर आप उनी कपडे और अनाज की रक्षा कर सकते है इतना ही नहीं, तो इस पेड की सुखी पत्तिया सुलगा कर उसके दुए से आप मक्खी मच्छर दूर भगा सकते हो घनी पत्तियों के कारण, शीतल है मेरी छाया गर्मी और थकान मिटी, जो मेरे नीचे आया नीम की पत्तिया बहुत ही घनी होती है इसलिए नीम की छाया बहुत शीतल, शीतल का मतलब है थंडी, थंडी छाया होती है जो भी व्यक्ति नीम के पेड के नीचे आता है उसकी गर्मी और थकावट मिट जाती है इसलिए गर्मी के दिनों में हम लोग नीम की पेड के नीचे बैठते हैं नहीं काटना मुझको तुम मैं इतने सुखदे देता सूरज की किरणों से मिलकर हवा शुद्ध कर देता हवा शुद्ध कर देता नीम केहता है कि आप मुझे मत काटो क्योंकि मैं आप सबको बहुत ही सुख देता हूँ सूरज की किरणों से मिलकर मैं हवा शुद्ध करता हूँ सूरज तारे धर्ति चांद की जब तक चले कहानी हमेशा सब को सुख देने की है मने मन में ठानी है मने मन में ठानी नीम कहता है कि जब तक इस संसार में सूरज तारे धर्ति और चंद्रमा रहेंगे तब तब आप सब को सुब देने का मैंने संकल्प किया है मन में ठानी इसका मतलब है दुरूड संकल्प करना अभी यह कविता हम ताल सूरले में गाते हैं ना मैं डॉक्टर ना मैं ओजा ना मैं वैधकीम मैं तो केवल एक पेड हूँ ना मैं है मेरा नी मेरी सुखी पत्ती डालो उनी कपड़े अनाज बचालो सुखी पत्ती के दुएसे मक्खी मच्छर दूर भगालो घनी पत्तियों के कारण शीतल है मेरी छाया गर्मी और धकान मिटी जो मेरे नीचे आया नहीं काटना मुझको तुम मैं इतने सुख दे देता सुरज की किरणों से मिलकर हवा शुद्ध कर देता सुरज तारे धरती चांद की जब तक चले कहानी हमेशा सब को सुख देने की है मैने मन मे ठानी धन्यवाद